बजाज फिनसर्व म्यूचुअल फंड प्रेजेंट्स प्लान है क्या। हाय बॉस, क्या नाम है आपका। मैं सुनील हूँ। सुनील। और ये गाड़ी अपनी है। हाँ मेरी है। तो सुनील भाई, आगे आपका ज़िंदगी में कोई सपना है। हाँ मेरा सपना है कि मैं एक नई गाड़ी और ले लूँ। क्या बात है। और उस सपने को पूरा करने के लिए कोई प्लान है क्या। हाँ SIP मतलब सबसे इंटेलिजेंट प्लान है। मैं हर महीने ये म्यूचुअल फंड SIP में इन्वेस्ट करता हूँ और यही मेरा नई गाड़ी लेने का सपना पूरा करने में मेरी मदद करेगा। ओके सुनील भाई, थैंक यू सो मच। SIP मतलब सबसे इंटेलिजेंट प्लान दैट ट्रांसफॉर्म्स एवरी इंडियन इनटू अ वेल्थ क्रिएटर। म्यूचुअल फंड निवेश बाजार के जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।